बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज कल हमने छुट्टी की थी क्योंकि मेरी कुछ तबीयत अपसेट थी, इसकी वजह से कल व्लॉग नहीं बना सके। आज हम बात करेंगे जो यूएई के सदर पाकिस्तान आए थे उनका दौरा, उस पर बात करेंगे। इसके अलावा सुहेल आफरीदी साहब पंजाब की सड़कों पर घूम रहे हैं, नज़ारे देख रहे हैं, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले आप ये मेरा जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन बजाएं ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो इन टाइम आपके पास पहुंच सके। तो मैं ये बात करूंगा, यूएई के सदर जब पाकिस्तान आए हैं तो वो आए और आकर रात को वापस भी चले गए। दौरा तो उनका एक दिन का ही था, लेकिन लोगों की तवक्कुआत जो है वो कुछ और थी। लोग ये समझ रहे थे कि जब ये साहब आएंगे तो बहुत बड़े इनिशिएटिव लेंगे और बहुत सरमायाकारी के अनाउंसमेंट करेंगे, हालांकि ऐसा नहीं है और ऐसा ना होना था। ये जो लोग यूट्यूब पे बैठकर खुद ही एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं अपना कि ये होगा। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने आपको पहले भी बताया था व्लॉग्स में कि यूएई के जो ताल्लुकात हैं पाकिस्तान के साथ वो को एज सच बहुत अग्रेसिव और बहुत अच्छे नहीं हैं। उसकी वजह ये है कि बहुत साल पहले की बात है, पाकिस्तान का एक स्ट्रेटजी बनी थी कि पाकिस्तान ने किसी भी मुसलमान मुल्क के खिलाफ कोई एग्रेशन शो नहीं करनी, और वो आज तक जारी है। वही स्ट्रेटजी चल रही है, वही पॉलिसी चल रही है, इसलिए पाकिस्तान ने कोई ऐसी बात भी नहीं की। हालांकि यूएई ने जब ग्वादर पोर्ट बनी थी तो उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया था कि ग्वादर पोर्ट को हमने चलने नहीं देना। इसके बावजूद पाकिस्तान खामोश रहा और आराम से अपना काम करता रहा। इसके अलावा फिर जब अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो टैपल हुई और अफ़गान जो है वो आगे वहाँ पे ये तालिबान, तो तालिबान की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के खिलाफ इनिशिएटिव लेने शुरू कर दिए। इसकी एक वजह थी, इसकी वजह यह थी कि इसके साथ एक नेक्सस बन गया इंडिया का, और इंडिया को कौन सपोर्ट कर रहा है, वो यूएई है। आप देख लें, पिछले सालों में मोदी ने यूएई में जाकर एक मंदिर का इनाग्रेशन भी किया था, बहुत सारी बातें भी हुई, बहुत सारे जो तजारती मुआहदे हैं वो भी हुए। $100 अरब की सरमायाकारी की यूएई ने इंडिया में। इससे आप इंडिया की और यूएई की दोस्ती आप पता है आपको चल जाएगा। इसके अलावा जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात हो रहे थे कतर में, तो इसी यूएई ने कहा था कि जी हम आपको फैसिलिटेट करते हैं, लेकिन बात ना बनी। फिर अंकारा में हुए तो वहां पे भी यही बात हुई कि जी हम फैसिलिटेट करते हैं, तो बात नहीं बनी। बात क्यों नहीं बनी, ये एक बहुत बड़ा राज है, मैं उसको ऑफिशियल चीजें हैं वो मैं डिस्क्लोज नहीं करता। हालांकि मुझे पता है पाकिस्तान ने कुछ सर्दबरी का मुजाहरा किया था। बहरहाल इसके बाद उन्होंने पाकिस्तान को एक ऑफर की कि जी आप तालिबान के साथ अपने ताल्लुकात जो है वो अच्छे कर लें, लेकिन वो ताल्लुकात अच्छे नहीं हुए। अब यूएई जो है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान के साथ कुछ अच्छे ताल्लुकात में नहीं था। क्यों, आप देख लें। उसका सबूत ये है कि यमन में हौसी बागियों को इन्होंने सपोर्ट किया, और हौसी बागी जो है वो सऊदीया पे अटैक कर रहे थे, और सऊदीया का ताल्लुक पाकिस्तान के साथ था क्योंकि पाकिस्तान और सऊदीया ने एक मुआहदा कर लिया है। इसी तनाजुर में वो थोड़े खिंचे थे। इसके अलावा उन्होंने $100 अरब की सरमायाकारी इंडिया में की, जो पाकिस्तान को अच्छी नहीं लगी, जो पाकिस्तान इसके लिए तैयार नहीं था। इसके अलावा उन्होंने सूडान में एक ऐसी फौज को सपोर्ट किया जो लेफ्ट साइड पे थी। इसके अलावा उन्होंने ये जो दाइश वाले हैं उनको सपोर्ट किया।
ये उनकी सपोर्ट जो है ये पाकिस्तान को अच्छी नहीं लगी, लेकिन पाकिस्तान का एक स्टांस है कि उसने कभी किसी के खिलाफ बात नहीं करनी। हमने बात नहीं की। फिर जब देखा 9 मई की जब जंग हो गई, उस जंग में भी मैं आपको बिल्कुल कैटेगरिकली ये बता रहा हूं कि उस जंग में भी ये यूएई के जो लोग थे ये इंडिया की साइड में बैठे हुए थे, ये इंडिया का सपोर्ट कर रहे थे, ये हमें कह रहे थे, पाकिस्तान को ये मजबूर कर रहे थे कि भाई अब जो हो गया वो हो गया, इंडिया ने आप पर हमला किया, बंदे मार दिए, जो कुछ किया, खामोश हो जाएं। लेकिन पाकिस्तान ने उसकी बात नहीं सुनी। पाकिस्तान ने उसकी बात जो बलाए ताक रखी, और फिर 10 मई को जो हुआ वो फिर पूरी दुनिया ने देखा। 10 मई के बाद ये दुनिया का जो सिनेरियो वो चेंज हो गया। जब इन लोगों ने देखा कि पाकिस्तान एक छोटा सा मुल्क है जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं है, उसने अपने से 10 गुना बड़े मुल्क को ऐसे मारा है जैसे एक बच्चे को मारते हैं। फिर इन लोगों ने अपने स्टांस बदलने शुरू किए। उसमें सऊदीया भी है, कतर भी है, कुवैत भी है, बहरीन भी है, और दूसरे मुल्क भी हैं, इवन देन मिस्र भी है, इवन देन लेबनान भी है, और दूसरे तमाम मुस्लिम ममालिक जो हैं उन्होंने पाकिस्तान की साइड पे अपना पलड़ा रखना शुरू कर दिया, अपना जो वजन है वो उधर डालना शुरू कर दिया। लेकिन पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल मुतमिन अंदाज में आगे बढ़ रहा है और बढ़ता रहेगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा ये जो यूएई है उसने फिर पाकिस्तान को अप्रोच किया तालिबान के सिलसिले में कि जी तालिबान को आप छोड़ दें, लेकिन पाकिस्तान उनको पैगाम पहुंचाया कि आज आपने पहले इंडिया को, अफगानियों को ये कहकर 10 अरब रुपए भी दिए हैं कि जी आप ये जो टीटीपी वाले इनको इधर से उठाकर सेंटर में ले जाएं, गजनी से परे परे ले जाएं, लेकिन उसका फायदा नहीं हुआ। इसलिए हम उनसे बातचीत नहीं करेंगे। अब फैसला एक ही है, आर या पार, टीटीपी को चुन लें या पाकिस्तान को चुन लें, अफगानियों के लिए एक ही चीज है। फिर इन्होंने, यूएई ने पाकिस्तान को अप्रोच किया कि आप वजीर आजम साहब को भेजिए, हम उनके साथ बात करते हैं। वजीर आजम नहीं गए। फिर आर्मी चीफ को अप्रोच किया गया कि आप आए, हम आपसे बात करते हैं, लेकिन आर्मी चीफ भी खामोश रहे, नहीं गए। फिर वो तजब्जम में आ गए। फिर आपको पता है आसिम मुनीर की बेटी की शादी थी, इस शादी में उन्होंने एक मौका समझा, उन्होंने मौका ये समझा कि चले वहां पे शादी पे जाएंगे तो बात भी होगी। ऐसा ही हुआ, जब वो शादी में शरीक होने के लिए आए बात भी हुई। जब बात हुई तो पाकिस्तान ने उन्हें कैटेगरिकली कह दिया कि हम आपकी बात नहीं सुनेंगे। हालांकि उनको ये बहुत एतमाद था कि जब हम पाकिस्तान को बोलेंगे हम 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी करते हैं, इनको थोड़ा फैसिलिटेट करें तो पाकिस्तान मान जाएगा। लेकिन पाकिस्तान ने बात नहीं मानी। पाकिस्तान ने कहा कि ये लोग जो हैं ये हमारे बच्चों का खून बहा रहे हैं, खून पर सरमायाकारी नहीं चाहिए, अपने बच्चों की अमवात पर हमें सरमायाकारी नहीं चाहिए, कोई ऐसी चीज नहीं चाहिए जो आप समझ रहे हैं कि हम आपके सामने बैठ जाएंगे, ऐसा नहीं है। फिर वो खामोश हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं वो ऐसा है जैसे वो टाल मटोल करने वाले करते हैं। पाकिस्तान ने उनके सामने शवाहिद रखे, अफलाम रखी, लिंक्स रखे, बातचीत की वो चैट उनके सामने रख दी कि ये बातचीत उन्होंने की है और इसमें यूएई के लोग भी शामिल हैं। फिर शेख साहब खामोश हो गए। शेख साहब का मुंह खुले का खुला रह गया। उन्होंने देखा कि पाकिस्तान ने यूएई के लोगों की चैट भी रिकॉर्ड की हुई हैं, वीडियोस पड़ी हुई हैं, लिंक्स दिए, ये लिंक्स है देखिए आप। फिर खामोश हो गए। अब वो सारा मलबा लेके चले गए यहां से। अब देखिए आगे क्या होता है, और मुझे पता है क्या होना है। अब यूएई को पता चलेगा कि पाकिस्तान है। उन्होंने बहुत टैक्टिक्स इस्तेमाल किए हैं, ग्वादर को टैक्टिक्स के तौर पर इस्तेमाल किया, फिर पाकिस्तानियों के वीजे बंद किए, फिर पाकिस्तानियों के अरबों रुपए जो है यहां से निकलवा कर दुबई के बैंकों में शिफ्ट करवाए। कौन शामिल थे? उनके लोकल अरबी शामिल थे।
मैं बैरियर टाउन वाला भी उसी में शामिल है। और पाकिस्तान ने जब बैरियर टाउन वाले को मांगा तो उन्होंने भी झंडी गिरा दी। आप यकीन करें कि ये बातें जो है ये करने वाली नहीं है, लेकिन हुआ ऐसा ही है। अब वो पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात जो नॉर्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। नॉर्मल है, हमारी तरफ से कुछ नहीं है, लेकिन एक बात है, एक ही बात है, टीटीपी का वजूद नहीं चाहिए इस दुनिया में। दूसरी स्टोरी थी हमारी सोहेल अफरीदी की, क्योंकि टाइम ज्यादा हो गया है। सोहेल अफरीदी साहब अभी लाहौर में ही हैं। इंशाल्लाह कल इस पर मैं एक भरपूर व्लॉग करूंगा और आपको उसके सोहेल अफरीदी के यहाँ जो बयानात हैं, जो उनके फरमुदात हैं, उस पर बात करूंगा। क्या वो क्या कह रहे हैं। एक आदमी जो है वो नीचे बैठा हुआ है तो वो बात कर रहा है, सीएम की कुर्सी पे बैठा है तो वो ही बात कर रहा है। उसको सीएम की कुर्सी का कोई लिहाज नहीं है। इस पर खुलकर कल बात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।